जी अस्सलाम वालेकुम भाईजान। मैंने कहा गांव जा रहा हूँ तो आपको सुबह सुबह का मौसम दिखा दूँ। माशाल्लाह बहुत अच्छा है। तो ये देखिए, तो अभी जाके हम आपको दिखाएंगे। कुछ लोगों की फसलें भी ना पक गई हैं, तो कुछ लोगों की फसलें डूब गई हैं। अल्लाह पाक उनको सब्र दिया है, अल्लाह पाक खैर ही करेगा। और इंशाल्लाह भी हम जाएंगे तो वहाँ पे आपको दिखाएंगे मुलाज़िम भैंसें चो रही हैं नहीं। तो ये देखिए मौसम बहुत अच्छा था, मैंने कहा आपको भी दिखा दूँ। ये चेक करें जी। आ देखो भाईजान, मैं आया अज डेरे तो आख्या सी ना तो मैं जाना चुआना मझां। ते आ देखो भाईजान, मेरे आने तो पहले जड़ा ना चौथ रखियां पईयां ने, बंदा सफाई कर रहा है। देखो भाईजान यार, मैं जिसलै आना तो मेरे आने तो पहले तू चो लेना, की वजह है यार? मैं कल भी तेन आखा है। सवेरे सांझ आ गया करो ना। चलो ठीक है, सुबह सांझ आ जैसे फिर मैं तेन दसांगा। मैं इवें ना किया करो, असि आए तो मुड़ तू चो लिया कर यार। सुबह सांझ पहले टाइम उठी खड़े ना, चलो नमाज पढ़ी, नमाज पढ़ के अल्लाह का नाम लिया ते आ गए। जो चलो ठीक हो गया भाई जान, इवें कर सुबह मैं सांझ आ जैसे। अज यार वैसे मैं भी लेट हो गया सी, ते इसे गलो जेड़ा है ना मेरे आने तो पहले इन्हें चो लिया ने। ते माशाल्लाह डेरे सफाई वगैरह हो रही है, तो उस तो बाद फिर दोनों नाल अपडेट करांगे ते दोनों मझां भी विखाना। ये देखो अल्लाहु अकबर। ये देखो भाई जान, मझां खड़ियां ने, ये चवीज ते खड़ियां ने, इत्थे इन्हां दे बच्चे हैगे ने, इस वजह ते इत्थे खड़ियां ने। ते गावां इस साइड ते खड़ियां ने। ये देखो, ये देखो मझां।